अस्सलाम वालेकुम सभी यूट्यूब फैमिली को और बाकी सभी लोगों को मेरा आदाब। फिर आपका प्यारा भाई एक नया नुस्खा लेके आपकी खिदमत में हाजिर है कि जिन लोगों के अमाशय में, फेफड़ों में, सीने में, सांस की नली में कफ जमा हुआ रहता है, जमा हुआ है और एसिड रहता है, तेज़ाब रहता है, तेज़ाब जमा हुआ है, कहीं मुंह में गर्मी है, छाले हैं या सांस की नली में कहीं पे भी छाले हैं, जख्म हैं, इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। तो सबसे पहले आप तली भुनी चीज़ों को भी बंद करें और तेज़ मसाले भी ना इस्तेमाल करें। बादी चीज़ों का भी आप बिल्कुल सख्त परहेज़ करें कि ताकि आपके जो जख्म हैं, जो छाले हैं, जो गर्मी है वो और बढ़ेंगे। तो आपको क्या करना है कि जो लोग पानी अगर एक गिलास पीते हैं तो मैं उनसे कहना चाहूँगा कि वो 1.5 गिलास या 2 गिलास पानी पिएँ। 1 गिलास पानी में आपको आधा चम्मच सेंधा नमक डालना है। 1 गिलास पानी में आपको आधा चम्मच नमक सेंधा डालना है, सेंधा नमक डालना है, वही लाहौरी नमक डाल के फिर आपको वो गरम करना है। जितना गरम, जितना गुनगुना आप ले सकते हैं, पी सकते हैं, उतना गुनगुना आप पिएं और हल्के हल्के पिएं, चुस्की की जैसे चुस्की से, कि जैसे कि हम लोग चाय पीते हैं, जैसे आप चाय पीते हैं उस तरीके से आप पिएं। और पीने के बाद यानी अगर 1 गिलास पानी पीते हैं आप तो 2 गिलास कम से कम, 2 गिलास कम से कम आपको पानी पीना है। 2 गिलास पानी पीने के बाद में आपको क्या करना है कि 3 उंगली जो हैं पंजों के बल आपको बैठें ऐसे, रीढ़ को सीधा करके, और रीढ़ को सीधा करके आप बैठें और ये 3 उंगली जो है ये डालें। ये जब आप डालेंगे, डाल के वो सारा पानी जो है वो जितना भी कफ अमाशय में, फेफड़ों में, सीने में, सांस की नली में जो जमा हुआ है, जो आपको परेशान करता है, जो एसिड तेज़ाब है, वो भी इंशाल्लाह सब बाहर निकलेगा, सब बाहर आ जाएगा। पिलक के ये सेंधा नमक जो है ये उसको बिल्कुल पिघला के रख देगा, पिघल जाएगा। जब पिघल जाएगा तो वो सब बाहर निकल जाएगा। तो ऐसा आपको हफ्ते में कब करना है, कै बार करना है? 1 हफ्ते में सिर्फ आपको 2 से 3 बार करना है। 2 से 3 बार आपको करना है और ऐसा करने से बिल्कुल आपको लाभ होगा इंशाल्लाह। कैसी भी गर्मी हो, कैसी ही छाले हों या कहीं पे भी जख्म हो, लीवर पे छाले हैं, गर्मी है, सांस की नली में गर्मी है, छाले हैं, मुंह में गर्मी है, छाले हैं, कब कहीं का भी हो इंशाल्लाह बिल्कुल निकल जाएगा। बिल्कुल परेशान होने की बात नहीं है। मेरी वीडियो बनाने का सिर्फ मकसद ये है कि आपकी सेवा करना। मेरा मकसद जो है वो सिर्फ ये है कि आपकी सेवा करना। मैं ऐसे ही आपकी सेवा करता रहूं और आप लोगों के बीच आता रहूं प्यारे प्यारे नुस्खे लेके। मेरे बताए हुए नुस्खे से जब आपको आराम हो तो मेरे हक़ में दुआ करें, मुझ गुनहगार के हक़ में दुआ करें और मैं भी आप लोगों के हक़ में हमेशा दुआ करता हूँ। आप भी मेरे हक़ में दुआ करें और मेरा हौसला अफ़जाई करें, कमेंट करके बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, मेरा हौसला अफ़जाई करें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे आपके साथ। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।